भारत ने गलती से दाग दी पाकिस्तान में मिसाइल। 3 मिनट में तय की 124 किलोमीटर की दूरी। मिसाइल देख हक्का बक्का रह गया पाकिस्तान। बौखलाहट में पाकिस्तान ने फिर दी गीदड़ भभकी। गलती से मिसाइल दागने की क्या है पूरी कहानी? आतंकियों को भारत भेजने वाला, हाफिज सईद की सरपरस्ती करने वाला, सीमा पर घुसपैठ की नाकाम कोशिशें करने वाला और बॉर्डर पर सीज फायर का उल्लंघन करने वाला पाकिस्तान एक बार फिर बौखला उठा है। हर बार भारत के खिलाफ जहर उगलने वाले पाकिस्तान के बौखलाने की वजह इस बार भारत की ये गलती है, जिससे शायद लोगों की जान भी जा सकती थी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। 9 मार्च की शाम करीब 7 बजे भारत की सीमा से एक मिसाइल गलती से फायर। अब जैसे धनुष से निकला तीर वापस नहीं लौटता, वैसे ही मिसाइल की ये सबसे बड़ी खासियत है कि अगर आपने इसे छोड़ दी तो ये कहीं न कहीं जाकर जरूर गिरेगी। हरियाणा के सिरसा से छोड़ी गई मिसाइल के साथ भी ऐसा ही हुआ। पाकिस्तान की सीमा में करीब 124 किलोमीटर अंदर जाकर ये मिसाइल गिरी तो वहां के लोग हक्का बक्का रहे। पाकिस्तानियों को शायद ये लगा कि रूस और यूक्रेन के बीच जारी जंग के दौरान हमारे यहाँ मिसाइल कहाँ से आ गई। हालांकि बाद में पता चला कि ये तो भारत की ओर से आई है। तो पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने कहा कि ऐसा करना सही नहीं है, भारत को इसके परिणाम भुगतने होंगे। पाकिस्तानी मीडिया ने भी इस बात पर खूब बवाल मचाया। पाकिस्तान के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार मोईद यूसुफ ने एक के बाद एक कई ट्वीट कर इस संवेदनशील घटना की जांच की मांग की। वहीं इमरान सरकार के विदेश मंत्रालय ने इस मामले को लेकर भारत सरकार से 7 सवाल पूछे। पाकिस्तान में कौन सी मिसाइल गिरी और इसकी क्या क्या खासियत थी? इस तरह के हालात आगे न हो, इसे रोकने के लिए भारत सरकार के पास क्या उपाय हैं? जो मिसाइल गलती से फायर हुई वो पाकिस्तान की सीमा की ओर कैसे मुड़ी? मिसाइल में अगर सेल्फ डिस्ट्रक्ट मैकेनिज्म था तो वह तकनीक काम क्यों नहीं है? मिसाइल फौज की गलती की वजह से फायर हुई या किसी और की गलती थी? मिसाइल के नियमित रखरखाव की वजह से भारत उन्हें क्या इस तरह की फायरिंग के लिए तैयार रखता है? जब तक पाकिस्तान ने नहीं बताया तब तक भारत ने इसकी जानकारी क्यों नहीं दी? आखिर भारत ने पहले ही इसे स्वीकार क्यों नहीं किया? हर बार अपनी नापाक इरादों से बाज नहीं आने वाले पाकिस्तान को खुद से भी सवाल पूछने चाहिए कि आतंकियों का सुरक्षित पनाहगाह वो कब बंद करेगा। हालांकि 9 मार्च 2022 को नियमित रखरखाव के दौरान तकनीकी खराबी की वजह से गलती से एक मिसाइल फायर हो गई। जानकारी मिली है कि वो पाकिस्तान के इलाके में गिरी है। भारत सरकार ने इस मामले को गंभीरता से लेते हुए कोर्ट ऑफ इंक्वायरी के आदेश दिए। हालांकि अब जांच के बाद असल वजह सामने आ पाएगी कि आखिर मिसाइल जैसी संवेदनशील तकनीक को लेकर गलती कैसे हो गई।